फिर हम स्पिन करेंगे, पावर दबाएंगे, ऑप्शन में जाएंगे, वॉच ऑप्शंस, स्पिन प्रोग्राम सिलेक्ट करेंगे, स्टार्ट करेंगे। ड्रेन मोटर ऑपरेट हो गया। वाइब्रेटिंग, काम नहीं कर रहा है, सारे के दिखा दिया थोड़ा 5 मिनट रुक के नहीं चाहिए तो वो काफी वाइब्रेटिंग नॉइज, जो आप आवाज सुन रहे, कट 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 कट। जो आवाज आ रहा है ठीक है, हम अभी चेक करेंगे आवाज किस वजह से आ रहा है। जो आवाज आ रहा था वो इस थैली के वाइब्रेट की वजह से आवाज आ रहा था, तो इसको अभी हम चिपकाएंगे। एक डबल टेप लिया है हमने इस थैली को चिपका दिया है डबल टेप से, जो आवाज सुन रहे थे। देख सकते हैं कंपनी ने इसको प्लास्टिक दिया है, तो हमने चिपका दी जो आवाज आ रहा था। तो हम इसको फिर से फिट करके चालू करके चेक करेंगे। ये जो पुश पुश करके आवाज कर रहा है उसका कप्सर का आवाज है।
जो आवाज़ आ रहा था आवाज़ बंद हो चुका है, सॉल्व हो चुका आवाज़। जो आवाज़ पहले आ रहा था आवाज़ अभी नहीं आ रहा, प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है इसका। 7 मिनट बाकी है स्पिन प्रोग्राम ख़त्म होने के लिए। तो इस तरह से आपके मशीन में कुछ आवाज़ है तो आपको कंफर्म करना पड़ेगा किस चीज़ का आवाज़ है। इसमें वाइब्रेटिंग है, तो शॉक अब्सर्वर में भी प्रॉब्लम है। पाँच मिनट बाकी है अभी। चार मिनट। खत्म प्रोग्राम। तो इस तरह से प्रोग्रामिंग आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।